90 meters, guys. Anyways, I hope the screen is visible. और हम लोगों ने कल यहाँ तक किया था. ओके, यहीं से ही स्टार्ट करते हैं. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. Sir, I can see it. I can't see it. You can see the screen? Sir, I can't. Why my internet is like... I hope now it's visible. It's visible. Okay. yesterday we did this question, that draw the line y is equal to 2x plus 1 on the graph paper. So we discussed two main thing, that what is a y-intercept and what is gradient, and how can we plot the line on the graph when we are having an equation of the line. Okay, so we first get the concept of this one, the y-intercept. Here the y-intercept is 1. It means that the line will cross the y-axis at point 1. And then the gradient. The gradient is actually change in y divided by change in x. So change in y here is 2 and change in x here is 1, because I am writing this 2 as 2 over 1. So it means that every 1 unit forward of x, I have to go 2 unit upwards. So I will just plot the point here again, and this one here. 1 unit forward, I have to go 2 unit upwards. Same is the case here. Main pura reverse kar dunga. 1 unit backwards. Sorry, don't have to plot the point here. 1 unit backwards, I have to go 2 unit downwards. So I got all of these points here. I have to connect it with the line. I hope line seedhi rahe. You have to use scale here to draw the line. Okay, now the line is drawn, and I know that the equation of the line is y is equals to 2x plus 1. And the line ko humne dotted mein rakhna hai abhi. हम लोगों ने इसे सॉलिड में नहीं रखना. ये यहाँ पे सॉलिड में बनी हुई है. यू जस्ट कंसिडर दैट लाइन इज डॉटेड. ठीक है. ओके, नाउ दिस क्वेश्चन इज फिनिश्ड. द फर्स्ट पार्ट, दैट ड्रॉ द लाइन ऑफ दिस इक्वेशन, इट्स फिनिश्ड. आई ड्रॉ द लाइन, दैट्स इट. नाउ दिस इज अ क्वेश्चन नंबर टू, दैट यू हैव टू शेड द रीजन वेयर वाई इज लेस देन 2x प्लस 1. फॉर इट आई हैव टू शेड द रीजन. प्लीज म्यूट योर माइक्स. I have to shade the region where y is less than 2x plus 1. Now this is another question. I got the line on the graph, and the question is shade the region where y is less than 2x plus 1. So to find that particular region, there are some steps. So step number one is, I have to take any point which is above the line. This is my line, and this region is above the line. This, the downward is definitely below the line. I have to take any point which is above the line. उसके coordinates मैंने लेने होंगे. अच्छा, मैं यहाँ पर कोई भी point ले लेता हूँ. For example, I took this point. ठीक है, you can take any point above the line, but point ऐसे लेना है जो decimals में ना जाए, whole numbers में ही रहे. Now, what are the coordinates of this point now? I know that this is y is 4 and x is 0 here. So I have to write 0 and 4. The coordinate of x is 0 here, and the coordinate of y is 4. Now I have to substitute this thing in the equation. ठीक है, मैंने ये जो मेरे पास ये जो coordinates आए हैं, I have to substitute it in my equation. Equation का क्या मतलब है कि मैं जो मेरी question की equation है, this one, या even अगर यही question कर रहे हैं, हमारे पास ये वाला question नहीं है. So I am having with the inequality, I will write it with the is equals to sign 2x plus 1. Now I will substitute this coordinate in x and this coordinate in y. ये जो हमारे पास x का coordinate है वो 0 है and y का 4 है. So I'll write 4 here. The coordinate of x is 0 plus 1.
ठीक है, 4 विल रिमेन सेम, 2 जीरो इज़ अ 0 प्लस 1 इज़ 1. ना हियर मैंने एक चीज़ एनालिसिस करी दैट वेदर 4 इज़ ग्रेटर देन 1 और लेस देन 1. मैंने कोऑर्डिनेट्स अपने पॉइंट्स के पुट कर दिए. नाउ आई हैव टू चेक वेदर 4 इज़ ग्रेटर देन 1 और लेस देन 1. डेफिनेटली 4 इज़ ग्रेटर देन 1, यही बात है ना. इसका मतलब है कि जो पॉइंट मैंने अबव द लाइन चूज़ किया, जब उसे मैंने आई पुट इट इन माई इक्वेजन, सो इक्वेजन ने ये कहा कि जो y है वो वाली साइड ग्रेटर है अपार्ट फ्रॉम दिस साइड जो x वाली साइड है. मीन्स 4 इज़ ग्रेटर देन 1. इसका मतलब है कि जो अबव रीजन मेरे पास बन रहा है ये सारा, अगर मैं शेड करूँगा तो मैं इसको लिख सकता हूँ दैट y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1 हियर. ये जो लाइन के अबव वाला रीजन है ये मेरे पास y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1 वाला रीजन है. मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ. क्वेश्चन इज शेड द रीजन दैट y इज़ लेस देन 2x प्लस 1, ठीक है, और यू कैन गेट द क्वेश्चन दैट शेड द रीजन y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1. नाउ टू फाइंड दैट रीजन्स आई हैव टू फर्स्ट टेक द पॉइंट एनी वेयर विच इज़ अबव द लाइन, ठीक है. ये मैं आपको जनरल स्टेप बता रहा हूँ. यू हैव टू टेक एनी पॉइंट विच इज़ अबव द लाइन. यहाँ पे इस पूरे रीजन में आप कोई भी पॉइंट ले सकते हैं. आई टुक दिस पॉइंट, मैंने जो पॉइंट लिया आई हैव टू राइट डाउन द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट. मैंने ये जो पॉइंट लिया इसके कोऑर्डिनेट्स लिखने. डेफिनेटली द एक्स कोऑर्डिनेट हियर इज 0 एंड द वाई कोऑर्डिनेट हियर इज 4. नाउ वट एवर इक्वेशन इनइक्वालिटी आई एम हैविंग आई हैव टू कन्वर्ट इट इन एन इक्वेशन. मैंने इसको इज इक्वल्स टू में कन्वर्ट कर देना है. y is equals to 2x plus 1. This is step number 2. y is equals to 2x plus 1. Now I have to substitute the value of x coordinate in x and the value of y coordinate in y. मैंने ये दोनों वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देनी. अब जब मैं सब्सटीट्यूट करूँगा तो मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे दोनों कॉन्स्टेंट टर्म्स आएंगी. लाइक हियर आई गॉट 4 हियर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड 1 हियर ऑन द राइट हैंड साइड. Now, I have to see whether 4 is greater than 1 or less than 1. Definitely 4 is greater than 1. So, I have to substitute the sign 4 is greater than 1. Jo bhi mere paas ye sign aaya yahan pe, jo mere paas equation thi yahan pe, wahan pe maine direct sign is equals to ki jagah ye wala sign dal dena hai. Means, I am not now ignoring the is equals to sign. I have to put greater than sign here and I have to write 2x plus 1. इट मीन्स दैट जो मैंने पॉइंट अबव द लाइन चूज किया उसने इनइक्वालिटी ये वाली प्रूव करवाई मेरी. इसका मतलब है कि जो x ग्रेटर देन 2x प्लस 1 है दैट इज़ अबव द लाइन, ठीक है. तो अगर वो कह रहा है दैट शेड द रीजन वेयर x इज y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1, ये वाला रीजन कह रहा है, तो आई विल शेड दिस रीजन. एंड फॉर एग्जाम्पल इफ इज इज सेइंग दैट शेड द रीजन इज y लेस देन 2x प्लस 1, तो मुझे यहाँ पता है कि अबव द लाइन मेरे पास ग्रेटर देन आ रहा है, तो डेफिनेटली बिलो द लाइन मेरे पास क्या होगा, लेस देन 2x प्लस 1. सो आई विल शेड दिस होल रीजन, ये सारा रीजन मैं शेड करूँगा और मैं बताऊँगा कि दैट माय रीजन इज y इज़ लेस देन 2x प्लस 1. आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है. हम ऐसे करते हैं एक और क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन लेंगे. एक और क्वेश्चन से कर लो. जी जी सर, लेकिन पता कि मुझे समझ नहीं है कि आपने कैसे कहा कि इधर y = 2x + 1 greater या इधर y = 2x + 1 less है. देखो मैंने आपको कहा था ना x कोऑर्डिनेट, मैंने लाइन से अबव एक पॉइंट लिया. मोहम्मदून ये लाइन है ना मेरी, आई एम हैविंग अ लाइन हियर. मैंने लाइन से अबव, लाइन से ऊपर एक पॉइंट लिया. उस पॉइंट को मैं एनालिसिस कर रहा हूँ कि जब ये पॉइंट मैंने उसके कोऑर्डिनेट्स मैंने इक्वेशन में डाले तो मेरे पास इनइक्वालिटी साइन क्या जनरेट होगा, ठीक है. मैंने लाइन के कोऑर्डिनेट्स लेके अपनी इक्वेशन में डाले और मेरी इनइक्वालिटी ये वाली बनी. देखो 4 इज़ ग्रेटर देन 1. इसका मतलब है कि मैंने जो इक्वेशन जो भी ली है उसमें डायरेक्टली ये इनइक्वालिटी साइन पुट कर दूंगा, y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1. अब ये इनइक्वालिटी जनरेट किस तरह हुई, उस पॉइंट से जनरेट हुई जो लाइन के ऊपर था. इसका मतलब है कि जो ऊपर वाला सारा रीजन है वो y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1. और अगर एक रीजन भी मुझे आ गया, मैंने प्रूव कर लिया कि ऊपर वाला ग्रेटर देन है या लेस देन है, तो डेफिनेटली जो नीचे वाला होगा वो उसके लेस देन होगा. ये सारी गेम है यहाँ पे.
फर्स्ट यू हैव टू चेंज इनटू इक्वल टू साइन, कोऑर्डिनेट्स जो आपने अबव द लाइन के लिए हैं वो लिखने, फिर आपने चेक करना है दैट वेदर आई एम गेटिंग इक्वल ग्रेटर देन साइन और लेस देन साइन. यहाँ पे डेफिनेटली 4 इज़ ग्रेटर देन 1, इस इक्वल्स 2 को आपने छोड़ देना है. अब आपने लिखना है वाई इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1, और आपने पॉइंट अबव द लाइन लिया हुआ है ना यहाँ पे, इसका मतलब है कि जो अबव द लाइन का रीजन है वो y इज़ ग्रेटर देन 2x प्लस 1 है, और बिलो द लाइन जो है वो y इज़ लेस देन 2x प्लस 1 है. दैट्स इट. ये सारी कहानी. एक क्वेश्चन हम और करते हैं, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा. अभी थोड़ी सी बेस बनी आपकी, एक क्वेश्चन और करेंगे तो ज़्यादा क्लैरिफिकेशन हो. ओके जी, नाउ द क्वेश्चन नंबर 1, यहाँ पे जो पार्ट 1 है, ही से दैट ड्रॉ द लाइन दिस वन ऑन द ग्राफ पेपर. Now again the concept of gradient and y-intercept is coming. Any one of you, कोई मुझे बता सकते हैं what is my y-intercept here of this line? ये मेरी minus one. Yes, ये मेरी equation है line की. The y-intercept here is minus one because see here, अगर मैं इस equation को इससे compare कर रहा हूँ तो मेरे पास c की value minus one आ रही है. It means that my line will cross the y-axis at minus 1. So, मेरे पास एक point आ गया. ठीक है जी. Now, what is my gradient here of this line? Any one of you? मेरा gradient क्या बन रहा है? 1 by 2. 0.5 or 1 by 2. इसे decimal में change नहीं करना, वो मुसीबत बन जाएगी आपके लिए. मैं gradient लिख रहा हूँ. M is equals to change in y. सी एच मैंने लिख दिया चेंज की जगह, एंड चेंज इन एक्स दैट इज इक्वल्स टू 1 by 2. वट डज दिस मीन नाउ? इट मीन्स एवरी 2 यूनिट फॉरवर्ड्स, सी एवरी 2 यूनिट फॉरवर्ड आई हैव टू गो 1 यूनिट अपवर्ड्स. मेरे पास ये पॉइंट है, एवरी 2 यूनिट फॉरवर्ड, दिस इज 2 यूनिट फॉरवर्ड, आई हैव टू गो 1 यूनिट अपवर्ड्स. आई हैव टू प्लॉट द पॉइंट हियर. Again, every 2 unit forward, I have to go 1 unit upwards. Now, the next, I am not having the graph paper. I got these 3 lines. Agar main se reverse chalaun, to can I every 2 unit backwards, I have to go 1 unit downwards. We are having 1, 2, 3, 4. Somewhere here, I'll get the point. Yehi reverse mein chalaunga, every 2 unit backwards, I have to go 1 unit downward. सो मेरे यहाँ पे कहीं पॉइंट आएगा. खैर ये ग्राफ का नहीं है पार्ट, हमने इन 3 लाइनों में ही अपनी लाइन बना देनी है. सो माय लाइन विल बी लाइक, अगर मैं स्केल रखूँ तो मेरी ये जॉइन करेगा. दैट्स इट. दिस इज माय लाइन एंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन इज वाई इज इक्वल्स टू 1/2 x -1. नाउ क्वेश्चन नंबर 1, द पार्ट 1 इज फिनिश्ड. Part 2 is shade the region y is less than 1/2 x -1. Okay, हम लोग अब step by step चलेंगे जो मैंने आपको बात बताई थी. First step was I have to take any value that is any, sorry, I have to take any point that is above the line. मेरे पास ये पूरा region है, इसमें कोई भी point मैं ले लूँ, कोई भी point कहीं से भी, but it must be above the line. मैं यहाँ पे ये वाला point ले रहा हूँ 0, 0. ये मेरे लिए ज़्यादा इजी हो जाएगा. डेफिनेटली इट्स अबव द लाइन. पॉइंट ले लिया, आई हैव टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट. डेफिनेटली इट्स 0 and 0. द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट इज 0 and 0. ओके, नाउ स्टेप नंबर 2, आई हैव टू राइट द इक्वेशन वाई इज इक्वल्स टू 1/2 x -1. ठीक है जी. नाउ आई हैव टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज हियर. मैंने x कोऑर्डिनेट x की जगह डाल देना है एंड y कोऑर्डिनेट y की जगह डाल देना है. 0 इज इक्वल्स टू 1/2 0 - 1. 0 इज इक्वल्स टू 1/2 × 0 इज डेफिनेटली 0 - 1. 0 इज इक्वल्स टू -1. ओके, नाउ आई हैव टू कन्वर्ट दिस थिंग इन इनइक्वालिटी. 0 इज लेस देन -1 और ग्रेटर देन -1? एनी वन ऑफ यू, 0 - 1 से छोटा होता है या बड़ा होता है? सर बड़ा होता है. बड़ा होता है. सो आई हैव टू राइट ग्रेटर देन साइन हियर. 0 इज ग्रेटर देन -1. स्टेप नंबर 3 में क्या चेंज कर दूंगा, इसकी जगह मैं ये वाला साइन ले लूंगा. सो आई हैव टू राइट y
is greater than 1 by 2 x minus 1. अब क्या मतलब हुआ? That all of the portion which is above this line is actually y is greater than 1 over 2 x minus 1. जो इस लाइन से अबव का पोर्शन है वो y is greater than 1 over 2 x minus 1 को रिप्रेजेंट कर रहा है. And the portion which is downwards of this line is y is less than 1 over 2 x minus 1. I hope now the concept is clear. अब आपको पता चल गया कि the how I can find the region where y is greater than or less than equals to whatever the equation I am having. जी, any question now? मुझसे पूछें questions क्या आपको? ये जो चेंज इन y और चेंज इन x है ना, इसमें 1 और 2 कैसे आए? यहाँ से, ग्रेडियंट से. ये जो है ग्रेडियंट इज 1 ओवर 2 ना. देखो, हमने ये वाला इक्वेशन हमने पढ़ी हुई है, y इज इक्वल्स टू एम एक्स प्लस सी, एंड वी नो दैट m इज ग्रेडियंट एंड c इज y इंटरसेप्ट. जो भी मेरे पास इक्वेशन आती है लाइन की, वो मैंने इसके साथ मैच करनी होती है. मैं यहाँ लिख रहा हूँ y इज इक्वल्स टू, मेरे पास इक्वेशन ये है 1 ओवर 2 x माइनस 1. नाउ जो भी मेरे पास आपके पास आएगा कोफिशेंट ऑफ x, दैट वुड बी माई m. m means that I am having the gradient. What is the coefficient of x I am having here? It's 1 over 2 na. To maine likhna hoga m is equals to 1 over 2. Means my gradient is 1 over 2. And what is the constant number here in my equation? That is minus 1. So my y-intercept is minus 1. So mera gradient 1 over 2 yahan se aaya, is equation se. Gradient ka mujhe pata hai that it is change in y over change in x. और वो मेरा 1 ओवर 2 ऑलरेडी मेरे पास इक्वेशन के थ्रू आया हुआ है. आई होप कॉन्सेप्ट क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें. अगर अभी भी नहीं समझ आई तो मुझे बताओ, मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ. नहीं सर, समझ आ समझ आया. क्या हुआ? आखिरी पार्ट ही समझ आया. अभी 0 ग्रेटर देन माइनस 1 है, फिर रिप्लेस कैसे हुआ? रिप्लेस कैसे हुआ, कहाँ पे रिप्लेस हुआ? इक्वेशन में, यहाँ पे? मैंने आपको कहा है ना दैट वी हैव टू फाइंड द इनइक्वालिटी फर्स्ट. हमने इसे इक्वल्स टू साइन में रखा, कोऑर्डिनेट्स डाले. ये सारी वर्किंग इसलिए कि मैंने इनइक्वालिटी साइन जनरेट करना है कि क्या जनरेट हो रहा है मेरे पास, वेदर इट इज़ लेस देन और ग्रेटर देन. आई सब्स्टिट्यूटेड द वैल्यूज हियर ऑफ एक्स कोऑर्डिनेट एंड वाई कोऑर्डिनेट. मेरे पास चीज़ आ गई 0 इज इक्वल्स टू नेगेटिव 1, लेफ्ट साइड पे 0 एंड राइट साइड पे माइनस 1. Now I have to check whether 0 is greater than or less than minus 1. Definitely it's greater than minus 1. जो equals to यहाँ पे sign है, ठीक है, ये वाला, इसको मैंने directly replace कर देना है इस sign से. Means my equation will become y is greater than 1 over 2 x minus 1. Inequality will become. ये किसकी inequality बनेगी? Question तो ये बनता है ना कि ये किस region की inequality बनेगी. तो above the line मैंने point choose किया था ना, जिसको मैंने डाला था यहाँ पे. इट मीन्स अबव द लाइन जो इनइक्वालिटी है वो ये वाली जनरेट हो गई. गॉट इट? अबव द लाइन जो मैंने, जी जी, इन्होंने कहा शेड द रीजन, शेड किस तरह करेंगे? ओके, द क्वेश्चन इज शेड द रीजन, और उसने आगे लिखा हुआ है वाई इज लेस देन 1 ओवर 2 एक्स माइनस 1. तो मुझे इन सारी वर्किंग से पता चला कि जो मेरा अबव द लाइन है वो वाई इज ग्रेटर देन 1 ओवर 2 एक्स माइनस 1 है. यही बात है ना. It means that below the line I am having y is less than 1 over 2 x minus 1. So I will shade the region. मैं pencil पकड़ूंगा, आपकी जो pencil आपके पास है, अभी यहाँ पर मेरे पास highlighter है. मैंने जितना भी graph paper मेरे पास, यहाँ से शुरू हो रहा है graph paper. जो exam के graph paper हैं वो बहुत छोटे होते हैं, ये बहुत बड़ा है for ताकि आप लोगों को clear नज़र आए. ये मैंने, ये जो blue कर रहा हूँ ना area, mind this thing, ये line जब आप बनाएंगे तो ये dotted में होगी. अभी हम डॉटेड और सॉलिड का, असल में थोड़ा सा आप ज़रा स्पीडली चलने दें तो बात है, लेकिन नो प्रॉब्लम. ये जितना भी एरिया शेड करूँगा ना, समझ नहीं है शेडिंग वाला पार्ट. एक मिनट, मुझे अली रेहान को पहले ज़रा कॉन्सेप्ट क्लियर करवाना दो उसका. अली, दिस इज़ हाउ आई विल शेड इन माई एग्जाम इफ़ द क्वेश्चन इज़ दिस वन. क्वेश्चन सिर्फ ये वाला जब आएगा तो मैंने इस तरह करना है शेड, ठीक है? एंड इफ माई क्वेश्चन विल कम इन दिस वे दैट यू हैव टू शेड ग्रेटर देन,
सो आई हैव टू शेड ऑल ऑफ द रीजन विच इज़ अबव द लाइन. जितना भी ग्राफ पेपर मेरे पास है लाइन से ऊपर जितना एरिया होगा वो शेड कर देना है. जी मोहम्मद उन क्वेश्चन. शेडिंग वाला पार्ट क्या अपने लार्जर पार्ट जो है वो कितना डालना है और स्मॉलर पार्ट कहाँ डालना है? लार्जर पार्ट कहाँ डालना है और लेस देन का पार्ट कहाँ डालना है, ये क्वेश्चन है जी सर. मींस आप ये पूछ रहे हैं कि लाइन से ऊपर वाला सर लार्जर होगा या लाइन से नीचे वाला लार्जर होगा, ये पूछ रहे हो ना? जी. ओके उसके लिए मैंने आपको सबसे पहली चीज़ बताई थी दैट यू हैव टू फर्स्ट टेक एनी पॉइंट विच इज़ अबव द लाइन. स्टेप नंबर वन यही था ना, आपने कोई भी एक पॉइंट चूज़ करना है जो अबव द लाइन है. अब जो ये सारी वर्किंग मैंने की है ना, ये जो भी इनइक्वालिटी मेरे पास निकलेगी वो अबव जो लाइन से ऊपर वाला रीजन है उसकी इनइक्वालिटी निकलेगी. लाइक मैंने 0 0 पुट करके मेरे पास आखिर में इनइक्वालिटी बनी 0 इज़ ग्रेटर देन माइनस वन. मीन्स आई हैव टू जस्ट इग्नोर दिस इक्वल्स टू साइन एंड आई हैव टू पुट ग्रेटर देन साइन हियर. जो भी मैं यहाँ पे इनइक्वालिटी जनरेट करूँगा वो हमेशा अबव द लाइन की होगी जनरेशन, ठीक है? क्योंकि मैंने पॉइंट अबव द लाइन लिया हुआ है ना, तो मेरी जो भी इनइक्वालिटी यहाँ पे जनरेट होगी वो हमेशा हमेशा अबव द लाइन को शो करेगी. तो यहाँ मेरे पास आया वाई इज़ ग्रेटर देन 1/2x-1, इट मीन्स दैट ऑल ऑफ द रीजन विच इज़ अबव द लाइन इज़ वाई इज़ ग्रेटर देन 1/2x-1. एंड जब मैं इसे रिवर्स करूँगा तो डेफिनेटली अबव द लाइन ग्रेटर देन है तो बिलो द लाइन लेस देन हो जाएगी. उसके लिए मुझे कोई वर्किंग नहीं चाहिए, बस आई विल जस्ट शेड द रीजन अगर वो कह रहा है लेस देन का. तो दिस इज़ हाउ यू फाइंड आउट द वैल्यूज कि कहाँ पे अबव द लाइन शेड होगा और कहाँ बिलो द लाइन होगा. आई होप क्लैरिफिकेशन हुई है थोड़ी. एनी अदर क्वेश्चन फ्रॉम एनी अदर स्टूडेंट? किसी को ना समझ आई हो कोई भी चीज़? सर जब लेस देन की शेडिंग कर रहे हैं तो फिर उस लाइन को भी इंक्लूड करना है शेडिंग में जो ग्राफ की लाइन है. लेस देन का चलो अब आपने ये टॉपिक को कर दिया है. व्हेनेवर वी आर हैविंग लेस देन या ग्रेटर देन, ठीक है, व्हेनेवर वी आर हैविंग लेस देन और ग्रेटर देन, देयर इज नो इक्वल्स टू विद लेस देन और ग्रेटर देन, वी हैव टू ब्रेक ओवर लाइन. ब्रेक ओवर लाइन का मतलब है वी हैव टू ड्रॉ द लाइन, और आपके पेपर में अगर लाइन बनी हुई आएगी तो इट विल बी डॉटेड डायग्राम, डॉटेड लाइन, वो सॉलिड नहीं जाएगी. अब अगर डॉटेड लाइन है तो इट विल रिप्रेजेंट दैट इट इज़ ओनली लेस देन और ग्रेटर देन, ठीक है? जो भी एरिया मैं शेड करूँगा लाइन से नीचे शेड करूँगा ना, डेफिनेटली लाइन का तो ऑलरेडी शेडेड लाइन होती है, लाइन से आपने नीचे नीचे सारा शेड करना है. अगर लाइन डॉटेड रिप्रेजेंट हो रही है इसका मतलब है कि मैं लेस देन इनइक्वालिटी या ग्रेटर देन इनइक्वालिटी को कर रहा हूँ. इफ़ माई लाइन इज सॉलिड, लाइक ये जो भी मैंने लाइन बनाई हुई है यहाँ पे, मैं डॉटेड लाइन डायग्राम लाइन मेरे लिए मुश्किल है बनाना, ये जो सॉलिड लाइन मेरे पास बनी हुई है अगर ये बनी हुई होगी डायग्राम में और आपने ये वाला नीचे वाला एरिया शेड किया, इसका मतलब है कि यू शेडेड दिस थिंग, ठीक है? तो डॉटेड और सॉलिड में सिर्फ ये फ़र्क है, इफ़ इट अकम्पनीज विथ इक्वल्स टू साइन तो मेरे पास सॉलिड लाइन होगी, और अगर इक्वल्स टू साइन नहीं है, सिर्फ जनरली ये है लेस देन साइन, तो डॉटेड लाइन होगी. लाइक मैं ऊपर आपको बता देता हूँ यहाँ पे लाइक दिस लाइन, दिस इज़ अ डॉटेड लाइन. अगर मैं इसका यहाँ पे एरिया शेड करूँगा तो डेफिनेटली इट्स एक्स इज़ ग्रेटर देन वन, सो ये सारा एरिया शेड कर दूंगा मैं. और अगर उसने कहा है कि एक्स इज़ ग्रेटर देन वन निकालो, इफ़ ही सेज दैट फाइंड आउट द रीजन एक्स इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू वन, सो आई हैव टू फर्स्ट मेक द लाइन विच इज़ सॉलिड. मैं इस डॉटेड को पहले सॉलिड करूँगा, ठीक है? इसको पूरा ज्वाइन कर लूँगा और अब शेड कर दूंगा यहाँ पे जितना पहले मैंने शेड किया. नाउ द लाइन इज सॉलिड विद ऑल द रीजन शेडेड, सो इट इज़ रिप्रेजेंटेड बाई एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन, ठीक है? ये फ़र्क है बस डॉटेड और सॉलिड में. सर आपकी आवाज़ बहुत कम हो गई है. कम हो गई है जी सर, बहुत रिपीट कर, कम हो गई. पता नहीं यार, एक इंटरनेट इज वर्किंग गुड. ओके ये वाली चीज़ दोबारा एक्सप्लेन करूँ?
ओके मैं ये आपको बताया कि दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ डॉटेड लाइन एंड सॉलिड लाइन. नाउ आई कैन नॉट इरेज ऑल ऑफ थिंग्स. हियर आई गॉट द डॉटेड लाइन फर्स्ट. ठीक है, मेरे पास फॉर एग्जांपल क्वेश्चन आता है दैट शेड द रीजन इन विच एक्स इज ग्रेटर देन वन. फॉर एग्जाम्पल मेरे पास आता है दैट प्लीज शेड द रीजन वेयर एक्स इज ग्रेटर देन वन. नाउ मेरे पास अगर एग्जाम में लाइन बनी हुई आई है, अगर वो बनी हुई आई है तो पहली बात है कि वो डॉटेड में बनी हुई आएगी. फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम नॉट गिव आई हैव नॉट गिवन विद द लाइन सो आई हैव टू ड्रॉ द लाइन फर्स्ट. आई हैव टू ड्रॉ अ डॉटेड लाइन बिकॉज इट इज ओनली ग्रेटर देन, देर इज नो इक्वल्स टू साइन ना, इट इज ग्रेटर देन वन. सो आई हैव टू ड्रॉ अ डॉटेड लाइन फर्स्ट एंड आई हैव टू शेड ऑल ऑफ द रीजन विच इज राइट साइड ऑफ द एरिया. ये जो हमारे पास राइट साइड है ग्राफ का एरिया सारा, वो मैं शेड कर दूंगा विद अ डॉटेड लाइन. नाउ इफ आई शेडेड द राइट रीजन विद अ डॉटेड लाइन, इट रिप्रेजेंट्स दिस इनइक्वालिटी. फॉर एग्जांपल अपार्ट फ्रॉम दिस इनइक्वालिटी, मुझे एग्जामिनर ने कहा कि दैट शेड दिस रीजन. नाउ द ओनली डिफरेंस बिटवीन दिस इनइक्वालिटी एंड दिस इनइक्वालिटी इज दिस इक्वल्स टू साइन है, यही बात है ना. और मेरे ग्राफ में फिर क्या चेंजिंग आ जाएगी, that apart from just drawing the dotted line, मैं solid line बनाऊँगा. dotted की जगह solid बनाऊँगा और वो इस जो area है उसे shade कर दूँगा जो right side पर है. that's it. so conclusion क्या निकला कि whenever I am having only greater than or less than sign, for example my line should be dotted and if I am having greater than or equals to sign my line should be solid. That's it. I hope the concept is clear. कोई इतना खास ये बहुत बड़ी rocket science नहीं थी, सिर्फ अगर less than or equals to है तो हम लोगों ने क्या उसे कहते हैं solid line रखनी है, और अगर greater than or equals to है सिर्फ less than or greater than है तो हमने dotted रखनी है. Okay जी. Now this is the question, draw the line 2x minus 3y is equals to 6 on the graph paper. Gee, any one of you can help me out that what is the gradient of this line? Sir, pehle y ko subject banana hoga. Yes, excellent, excellent. We have to first make y the subject because my standard equation is y is equals to mx plus c. Yehi baat hai na? To yahan pe to y subject hai, but here y is not the subject. I am having a whole equation in this format, तो मैंने y को subject बनाना है. How can I make the subject? मैं 2x को उधर ले जाता हूँ. Like I'll write minus 3y equals to minus 2x plus 6. अभी भी y subject नहीं बना, y के साथ minus 3 multiply हो रहा है, तो मैं minus 3 को मान जाके divide कर देता हूँ. यहाँ पे कर लेते हैं ज़रा साफ सुथरी जगह पे. y is equals to minus 2x plus 6 divided by minus 3. अब यहाँ पे मुझे स्प्लिट करना पड़ेगा इन्हें, माइनस टू एक्स ओवर माइनस 3 एंड प्लस 6 ओवर माइनस 3. ठीक है, माइनस विल कैंसिल दिस माइनस, सो y इज इक्वल्स टू 2 बाई 3 एक्स एंड 3 वन ज़ा 3, 3 टू ज़ा 6 एंड प्लस माइनस इज माइनस, सो आई गॉट माइनस 2. सो आई एक्चुअली चेंज माई इक्वेजन इन दिस फॉर्मैट, y is equals to mx plus c, mx plus c. मेरे पास इक्वेशन दिस इस फॉर्मेट में है. जी अब मुझे बताएं दैट व्हाट इज माय ग्रेडियंट एंड व्हाट इज माय y इंटरसेप्ट. एनी वन ऑफ यू सर, ग्रेडियंट 2 बाय 3 है और y इंटरसेप्ट माइनस 2. जी ये वेस्टेज वालों को भी समझ आ रहा है क्योंकि उनकी पार्टिसिपेशन में नहीं नजर आ रही. वेस्टेज यहाँ पे मैं y इंटरसेप्ट माइनस 2 ले रहा हूँ बिकॉज माई कॉन्स्टेंट नंबर इज माइनस 2 एंड माई ग्रेडियंट इज 2 बाई 3. ठीक है, बिकॉज द कोफिशियंट ऑफ x इज 2 बाई 3. नाउ आई हैव टू प्लॉट द पॉइंट, प्लॉट द लाइन. हाउ कैन आई प्लॉट द लाइन? फर्स्ट आई विल माइनस 2 पे y इंटरसेप्ट है तो मैं यहाँ पे डॉट बना दूंगा अपना. ग्रेडियंट का मतलब है चेंज इन y ओवर चेंज इन x. इट मीन्स एवरी 2 यूनिट्स या चेंज इन एक्स से स्टार्ट करते हैं. मैं यहाँ लिख देता हूँ चेंज इन वाई ओवर चेंज इन एक्स. ठीक है, इज इक्वल्स टू 2 बाई 3. मीन्स एवरी 3 यूनिट्स फॉरवर्ड आई हैव टू गो 2 यूनिट अपवर्ड्स.
every 3 unit forward I have to go 2 unit upwards, so I have to draw a dot here. Now every 3 units I cannot go 3 units forward because my graph is broken here. So main agar backwards jana chahun, every 3 unit backwards I have to go 2 unit downwards. So mere paas ye 3 points aa gaye. In 3 points ko maine scale se bilkul straight line ke sath connect kar dena. Yeah, I got the line here. Now I have to shade the region where is 2x minus 3y is less than 6 and 2x minus 3y is greater than 6. G, any one of you who can help me out with this shaded region, kya karun sabse pehle? What I have to write? Subject banana. Kya karun? Sir, y ko subject banayenge? No. Why? No, no. मैंने अभी आप लोगों को स्टेप्स बताए बिलो द लाइन सॉरी वी नीड टू टेक पॉइंट्स बिलो द लाइन नाउ वी नीड टू टेक वन पॉइंट अबव द लाइन मैंने कोई पॉइंट अबव द लाइन लेना है मैंने ये वाला पॉइंट ले लिया फॉर एग्जांपल आई हैव टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट दैट इज 0 0 नाउ व्हाट इज माय सेकंड स्टेप आई हैव टू राइट द इक्वेशन नाउ 2x minus 3y is equals to 6. Now I have to substitute the values here in the equation. It's 2, 0 minus 3, 0 equals to 6. 2, 0 is 0 and minus 3, 0 is 0 is equals to 6. I got 0 and 6. What inequality sign I will put here? 0 is less than 6 or greater than 6? Less than 6. It means I will substitute the sign here in this equation. It's 2x minus 3y is less than 6. Iska kya matlab hai? That the portion which is above the line is 2x minus 3y less than 6. Theek hai? 2x minus 3y less than 6 ka agar wo mujhe keh raha hai that shade the region. Toh maine ye sara region which is above the line I have to shade. And on the other hand, mujhe pata chal gaya that the below the line, I am having the region 2x minus 3y greater than 6. Teen questions maine kiye hain ek hi tarike ke. Just for you people, aaj main assignment post karunga. Theek hai? Ye lecture, balki abhi main...